क्या आपको पता है कि 4,500 हजार साल पहले भी लेडीज पर्स यूज किया करती थी और वो उसे सजाने के लिए कुत्ते को मार के उसके दांतों को पर्स के ऊपर चिपकाती थी और वो पर्स कुछ ऐसा दिखता था। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये क्या है बताना जरा कमेंट में। नहीं पता तो सुनो, ये है 800 साल पुराना सन ग्लास। ये सब देख के यही पता चल रहा है कि हम मॉडर्न तो बिल्कुल भी नहीं है। ये जो चीज आपको दिख रहा है, इस पे एक फूड आइटम की रेसिपी लिखी हुई है जो कि 3000 साल पुरानी है। फूड ब्लॉगर्स बताना जरा कि ये क्या लिखा हुआ है। नहीं पता तो ये एक बियर की रेसिपी है, मतलब उस टाइम पर भी बेवड़े लोग रहते थे। अब इसे देखो, ये है 2700 साल पुराना सिक्का जो कि टर्की में मिला था। साथ ही ये एक 3300 साल पुराना जीन्स है जो कि पश्चिमी चीन में पाया गया था।